त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्युर्मुक्षीय मामृताम्। हमारे भारतवर्ष के प्रथम सीडीएस जनरल बिपिन रावत जी एवं उनकी धर्मपत्नी श्रीमती मधुलिका रावत हेलीकॉप्टर क्रैश में उनका निधन हुआ, शहीद हुए। उनके साथ ब्रिगेडियर एल एस लिद्देर जी, लेफ्टिनेंट कर्नल हरजिंदर सिंह, नायक गुरुसेवक सिंह, नायक जितेंद्र कुमार, नायक विवेक कुमार, नायक बी साई तेजा, हवलदार सतपाल जी, विंग कमांडर पृथ्वी सिंह चौहान, स्क्वाड्रन लीडर कुलदीप जी, जूनियर वारंट अफसर आर.पी. दास, जूनियर वारंट अफसर ए. प्रदीप, ग्रुप कप्तान वरुण सिंह, यानी कि आदरणीय शहीद सीडीएस जनरल बिपिन रावत एवं मधुलिका रावत जी के साथ 12 नौजवान हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हुए। उनके दिवंगत आत्मा को प्रभु चीर शांति अर्पे, ऐसी मैं मंगल कामना करता हूं, प्रार्थना करता हूं। जीवन में कैसा जिया वो महत्व का नहीं है, क्या आपका जीवन किसके लिए काम आया। तो जो राष्ट्र के लिए शहीद हुए ऐसे दिवंगत जवानों को मैं शत शत कोटि कोटि नमन करता हूं, वंदन करता हूं। भारतवर्ष की ये दिव्य भूमि, आप जिस देश की रक्षा के लिए, जिस देश की बॉर्डर सिक्योरिटी के लिए या तो देश की हिफाजत के लिए आपने जीवन जिया और उनके लिए अपने प्राणों का बलिदान किया है, मैं आपको शत शत नमन करता हूं। और आप जरूर माँ भारत के पुत्र है, संतान है, और जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गाद अपि गरीयसी। जननी और जन्मभूमि दोनों एक समान है। वहां तक कहा गया है कि जननी से उत्तम ये जन्मभूमि है। तो आप माँ भारती के सुपुत्र थे। आप माँ भारत की रक्षा के लिए आपका पुनर्जन्म भी इस भारतवर्ष में होगा, और ये भारतवर्ष हिंदू सनातनियों का, धर्मावलंबियों का देश है। और मैं भगवान को प्रार्थना करता हूँ कि इसी राष्ट्र में माँ भारती के जीवन में, माँ भारती की भूगोल पर आपका जन्म हो और आप दिग दिगंत तक भारतवर्ष की सेवा करें, और हम सब भारतवर्ष की सेवा करके अपनी हिंदू सनातन भूमि हिंदुस्तान को जीवंत बनाए, जागृत बनाए। और दिवंगत इस जवानों को मैं श्रद्धांजलि देते हुए उनके दिव्य आत्मा को कोटि कोटि नमन करता हूँ। ओम नमः शिवाय। जय हिंद, जय भारत।